बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज से आने वाले मज़ीद 8 से 10 रोज़ के दौरान 30 जून तक और जुलाई के पहले हफ्ते में मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा और किस तारीख से बाकायदा मानसून बारिशें शुरू होने जा रही हैं, बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी कर दें, बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक प्री मानसून बारिशों का मौजूदा सिलसिला मज़ीद कमज़ोर होते हुए ताहम महकमे मौसमियात के मुताबिक आज से आने वाले मज़ीद 3 से 4 रोज़ के दौरान भी 27 जून तक कश्मीर के बल्तिस्तान, बालाई मगरबी खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क के शुमाली पहाड़ी इलाकों, जबकि शुमाल मशरकी बलोचिस्तान, कराची, हैदराबाद, बदेन, ठट्ठा, थरपारकर, मिट्टी, इस्लामकोट, उमरकोट समेत जनूबी सिंध और खिता पठवार, कोह सुलेमान समेत सुबह पंजाब के चंद इलाकों में भी लोकल और प्री मानसून एक्टिविटीज से बादल बनने और गरज चमक के साथ कहीं कहीं बारिश का इम्कान। ताहम किसान शहरी नोट फरमा लें कि आज से आने वाले मज़ीद 3 से 4 रोज़ के दौरान भी पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क रहने, गर्मी हब्स की शिदत में दोबारा से इजाफा होने और दर्जा हरारत 45 से 48 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड होने की तवक्को। ताहम लवर्स, बड़ी खुशखबरी कि गर्मी की ये शदीद लहर आखिरी और मुख्तसर होगी। इंशाअल्लाह 25-26 जून से थरपारकर, मिट्टी, इस्लामकोट, उमरकोट समेत जनूब मशरकी सिंध में मानसून बारिशों का इम्कान, जबकि 28-29 जून से कश्मीर, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, लाहौर समेत मुल्क के बालाई इलाकों में और जुलाई के पहले हफ्ते के दौरान तो मानसून 2024 की मूसलाधार और शदीद बारिशें पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क भर में दूर दूर तक फैल जाने की तवक्को, जो आने वाले कई रोज़ तक वक्फे वक्फे से जारी रहेंगी। नाज़रीन, इस दौरान मुसलसल बादलों और मूसलाधार बारिशों से गर्मी की शिदत में कमी तो आ जाएगी, तहम मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में सैलाबी सूरत हाल और शदीद मौसमी हालात पैदा होने का खतरा भी है।